Assalamu alaikum, this is Umar Kamal with second part of my previous video, दुआओं की कबूलियत, Coexisting with the nature। मैं आप सब लोगों को बजाय इसके कि ख़ुद से कुछ बताऊं, मैं आपको वो सारे एक्सपीरियंसेस शेयर कर रहा हूं और उससे लर्निंग आपने ख़ुद एक्सट्रैक्ट करनी है। हैविंग सेड दैट, एक और चीज़ मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहता हूं। Unlike several thousands and hundreds and hundreds and hundreds of YouTubers, YouTube channels, बड़े बड़े लोग, मैं वैसा कभी भी नहीं हो पाऊँगा शायद। हमेशा मेरी वीडियोस में, मेरी प्रेजेंटेशन में, मेरी चीज़ों में बहुत से लोग सजेस्ट करते हुए नज़र आएंगे, मुझे भी और शायद आप लोगों को भी, कि सर ऐसा कर लें, वैसे कर लें, यूं कर लें, सीन चेंज कर दें, पीछे किताबें और ये और वो, ड्रामेबाजी, शबशबा और एक आर्टिफिशियल लहजा और आर्टिफिशियल तरीके के साथ बात करना एंड ऑल दैट। आई वॉन्ट बी एबल टू डू दैट, आई एम वेरी सॉरी। सो कमिंग बैक टू द टॉपिक, मेरे पास बहुत सारे लोग इन 5 महीनों में इल्म हासिल करने के लिए आते रहे हैं। कुछ लोग इल्म हासिल करने के लिए आते रहे हैं, कुछ लोग इंतहाई ज़ाती नौयत के मशावरत के लिए आते रहे हैं, कुछ लोग बिज़नेस के मशवरों के लिए आते रहे हैं, बहुत से लोग बिज़नेस के मशवरों के लिए आए। ज़्यादातर लोग उसमें सॉफ्टवेयर हाउसेस के, आईटी कंपनीज़ के और फ्रीलांसर्स, इंजीनियर्स, business management consultants, doctors, you name it, and people have been showing up, meeting me and seeking my consultation। एक साहब आए और बिजनेस के लिए, उनका रियल स्टेट का बिजनेस, वो चाह रहे थे कि उनका रियल स्टेट का बिजनेस ग्रो करे, एक और प्लाजा बना लें। बड़ा सिंपल, यही मैंने उनको बताया। मैंने कहा भाई आपको बिजनेस बड़ा करने का फल चाहिए तो लगाएं बीज, किसी के छोटे से बिजनेस में हिस्सा डाल दें, मेक इट ग्रो। सो नेचर से आपको अपना बिजनेस बड़ा चाहिए ना, तो नेचर को किसी का बिजनेस बड़ा करने में बीज लगा दें। फिर एक साहब आए, कहने लगे कि सर मेरी प्रमोशन नहीं हो रही। बड़ा सिंपल है। मैंने कहा किस लेवल पे? सर मिडिल लेवल के ऊपर। मैंने कहा आपको कोई रिपोर्ट करता है या आप किसी की वैल्यूएशन करते हैं? मैंने कहा कहते हैं जी करता हूँ। तो मैंने कहा बड़ा सिंपल है, आप चाहते हैं आपकी वैल्यूएशन हो जाए और आप प्रमोट हो जाएं, तो आप किसी की वैल्यूएशन करके उसको प्रमोट कर देना। वेरी सिंपल। मतलब the concept is so simple, just coexist with the nature। फल चाहिए क्या है आपको? फिर एक साहब आए, कहने के सर मेरे बच्चे हैं, बड़े नॉटी हैं, इल मैनर्ड, क्या करूं? मैं घर पे नहीं होता, बेगम भी घर पे नहीं होती, जॉब करते हैं। मैं बड़ा सिंपल है, किसी के इल मैनर्ड बच्चे को थोड़ी थोड़ी तमीज़ सिखाना शुरू कर देना। तमीज़ मतलब मैनर्स ही चाहिए ना भैया, तो अल्लाह आपके बच्चों को मैनर्स सिखा देगा ना, कोई रास्ता निकाल देगा। बेटी की हायर एजुकेशन के लिए सबब नहीं बन रहा, किसी की बेटी की हायर एजुकेशन में थोड़ा सा हिस्सा डाल दें। फिर एक साहब आए, कहने लगे सर गाड़ी लेनी। गाड़ी नहीं है, बाइक पे फिरता हूँ। खैर, मतलब आप एक सवारी से 1 स्टेप ऊपर जाना चाह रहे हैं, तो किसी को, साइकिल वाले को मोटर बाइक पे शिफ्ट कर देना, उसमें हिस्सा डाल दें। वेरी सिंपल। मतलब एक साहब आए, कहने लगे सर मैं फ्रीलांसर हूँ और मेरे पास इतने प्रोजेक्ट्स हैं और एक और बड़ा प्रोजेक्ट चाहिए मुझे। वेरी गुड, मिल जाएगा। कहने लगे सर कैसे? मैं किसी किसी बिगिनर फ्रीलांसर को एक टिप दे दें, एक रेफरेंस दे दें, क्या फ़र्क पड़ता है? मतलब आपका, मतलब अगर हम सारे लोगों को एक बड़ी गलत फहमी है कि दुनिया में और हम अपनी लाइफ में जो अचीवमेंट्स हैं
वो हमारी काबिलियत की वजह से। काबिलियत क्या होती है यार, वो अल्लाह की ब्लेसिंग है। मैं बड़ा काबिल था, हूँ शायद, बिरयानी बेच रहा हूँ सड़क सड़क के ऊपर खड़ा होकर। लोग अजीब अजीब नज़रों से आज भी देखते, टाटा करके जाते हैं, बिरयानी कोई नहीं लेता। खैर ये एक अलग बात है, मुझे शायद चुना इल्म बांटने के लिए अल्लाह ने। सो वंड दो, जो चाहिए वो देना पड़ेगा, जो चाहिए वो बांटना पड़ेगा, तो मिल जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। आपको चैलेंज कर रहा हूं एक साथ, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट आपकी लाइफ, आपके प्रोफेशन, आपके बिजनेस, आपकी पर्सनल लाइफ, ये लाइफ और अगली लाइफ एंड प्रीवियस लाइफ, हर जगह अप्लाई करता है। आप उसके बगैर ज़ीरो हैं। मैं प्रूफ करूँगा, उसके 3-4 पार्ट्स होंगे, बट बहुत मज़े का टॉपिक है। कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट इज़ कमिंग अप नेक्स्ट। दुआओं की कबूलियत तो समेट लें पहले। जज़ाकल्लाह खैर, अपनी दुआओं में याद रखिएगा।